भूलकर हमें अगर तुम रहते हो सलामत, तो भूल के तुमको संभलना हमें भी आता है। भूलकर हमें अगर तुम रहते हो सलामत, तो भूल के तुमको संभलना हमें भी आता है। मेरी फितरत में आदत नहीं है वरना, मेरी फितरत में ये आदत नहीं है वरना, तेरी तरह बदल जाना मुझे भी आता है, तेरी तरह बदल जाना मुझे भी आता है। अगर मेरा शायरी आपको अच्छा लगा हो ना, तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है मेरा भाई। क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारी हौसला बढ़ाती है।